मिस्टर बाबू प्लीज पिक अप द कॉल। बाबूजी आपका फोन आया है, कृपया करके अपना फोन रिसीव कर लीजिए बाबूजी। मिस्टर बाबू प्लीज पिक अप द कॉल। बाबूजी आप कहाँ पर हैं? आपका फोन का घंटी बहुत देर से बज रहा है, कृपया करके अपना फोन रिसीव कर लीजिए बाबूजी। बाबूजी आपको किसी ने तहे दिल से याद किया है, कृपया करके अपना फोन रिसीव कर लीजिए बाबूजी।